हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। और आज की वीडियो में हम देखेंगे हेल्थ टॉक का टॉपिक है वूपिंग कफ। वूपिंग कफ को और भी क्या बोलते हैं? परटूसिस। तो इसमें जो हेल्थ टॉक है वो लेसन प्लान के फॉर्मेट में बनाया जाता है। ये इसका फॉर्मेट है, साथ में फिल भी किया गया है, तो आप देख सकते हैं इसमें स्टूडेंट जो टीचर है जो भी हेल्थ टॉक को प्रेजेंट कर रहा है उसका नेम, सुपरवाइज़र यानी जो आपके टीचर हैं सुपरवाइज आपको कर रहे हैं, कौन से सब्जेक्ट में आपकी हेल्थ टॉक है, टॉपिक बताना है वूपिंग कफ, और या फिर आप लिख सकते हो परटूसिस, डेट एंड प्लेस, टाइम, ड्यूरेशन। किस टाइम आपने हेल्थ टॉक स्टार्ट करी और कितने टाइम के लिए दी, जैसे 30 मिनट या 15 मिनट्स के लिए। ईवीएट्स और मेथड ऑफ टीचिंग में आएगा लेक्चर कम डिस्कशन, क्योंकि लेक्चर हम देते हैं और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो डिस्कस की जाती हैं। हेल्थ टॉक में भी ऐसे ही आता है, क्लास प्रेजेंटेशन में भी ऐसे ही आता है, और लेसन प्लान में भी ऐसा ही आएगा। जनरल ऑब्जेक्टिव, तो इसमें लिखा है कि एट द एंड ऑफ टीचिंग द ग्रुप विल बी एबल टू अंडरस्टैंड अबाउट वूपिंग कफ। फिर स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव में जो आपके हेडिंग्स होते हैं आपके कंप्लीट कंटेंट के अंदर, वो आपको पहले लिख देने होते हैं, जैसे कि टू एक्सप्लेन अबाउट वूपिंग कफ, टू एक्सप्लेन अबाउट द क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, कॉजेस, डायग्नोस्टिक, इवेल्युएशन एंड मैनेजमेंट ऑफ वूपिंग कफ या फिर परटूसिस। अब यहाँ से जो आपका बॉक्सेस बनाए जाते हैं लेसन प्लान की तरह, वो बनाने होते हैं। तो इसमें हम वैसे ही बनाएंगे, स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव में स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव लिख लोगे अपना, तो वूपिंग कफ क्या होता है उसके बारे में लिख लेना है, कॉज्ड बाय बी परटूसिस। ये जो बी होता है इसका फुल फॉर्म होता है ब्रॉडेटेला परटूसिस। और टीचिंग लर्निंग एक्टिविटीज़ में जो हमने बताया है लेक्चर कम डिस्कशन, एवीएड्स में जो भी आप एवीएड यूज़ कर रहे हो वो लिखना है। अगर कोई एवीएड नहीं है तो वर्बली, जैसे कि इसमें बता दिया गया है, या फिर आप वाइट बोर्ड या ब्लैक बोर्ड वहाँ पे अवेलेबल है, तो अगर आपने उस पर लिखा है तो वो भी लिख सकते हैं। एंड उसके बाद में इवैल्यूएशन लिखना है। नेक्स्ट इसमें वूपिंग कफ की साइन एंड सिम्टम है, ये स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव है, टाइम आपको लिख लेना है और आपका कंटेंट बीच में आपको लिखना होगा। उसी तरह से कॉन्टिन्यूस आपका टॉपिक चलेगा। प्रिवेंशन एंड कंट्रोल लिखा गया है नेक्स्ट वूपिंग कफ के बारे में, कि कैसे इसका कंट्रोल होगा, कैसे प्रिवेंशन होगा, और लास्ट में टॉपिक को समराइज करना होगा। लास्ट में आपकी बिब्लियोग्राफी आ जाती है। तो कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग की ही बुक से ये बनाया गया है। आपको इसमें पेज नंबर नहीं दिख रहा होगा तो पेज नंबर भी आप ज़रूर लिख दीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स।